पुराने से पुरानी खांसी, गले में सूजन और फेफड़ों में जमे हुए बलगम को निकालने के लिए मैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ, जिसको पीते ही आपको राहत मिलेगी। इसमें आपको कुछ पुदीने की पत्ती लेना है और कुछ अदरक लेना है। तो पुदीने में आपकी एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है और अदरक आपकी गले की सूजन को ख़त्म करेगा। और आपको 1 कप पानी लेना है। इन तीनों को आप एक बर्तन में खौलाएँगे। खौलाने के बाद बचे हुए पानी को आप छान करके दिन में 1 बार इसका सेवन करेंगे। इससे आपकी पुराने से पुरानी भी खाँसी जड़ों से ख़त्म हो जाएगी। इस प्रकार की वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।